राधे राधे फ्रेंड्स, आज हम पढ़ेंगे OSE वर्ड। ये आई साउंड रिलेटेड वर्ड्स है, जैसे DOSE डोज, इट इज रिटन ट्वाइस, 2 बार लिखें। DOSE डोज, DOSE डोज, डोज मीन्स खुराक, जैसे किसी दवाई की खुराक देते हैं, डोज देते हैं। NOSE नोज, नोज मीन्स नाक, NOSE नोज। POSE पोज, POSE पोज, पोज मीन्स खड़े होना, जैसे पोज दे। HOSE होस, होस मीन्स नली, HOSE होस। ROSE रोज, रोज मीन्स गुलाब, ROSE रोज, रोज मीन्स गुलाब। THOSE दूज, THOSE दूज, दूज मीन्स वे। देखिए इससे रिलेटेड ये कुछ सेंटेंसेस है। गिव अ पोज, एक पोज दो। विद रेड रोज, रेड रोज के साथ, लाल लाल गुलाब के साथ एक पोज दो। गिव मीन्स देना। गिव मी अ रेड रोज, मुझे एक लाल गुलाब दो। आई स्मेल इट विद माई नोज, मैं अपनी नाक से स्मेल करूँगा। स्मेल मीन्स सूंघना। राधे राधे फ्रेंड्स, अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज़ लाइक और सब्सक्राइब करें।